हेलो गाइस, मैं आपका होस्ट कुलदीप सिंह। मैं आज आपको बताने वाला हूँ एक कप सिरप के बारे में जिसका नाम एम्प्रोक्सल हाइड्रोक्लोराइड गुइफेनेसिन ट्यूबरलाइन सल्फेट एंड मेंथोल सिरप है, जिसका उपयोग खांसी को रोकने के लिए किया जाता है। इस सिरप का उपयोग बहुत सी अलग प्रकार की खांसी को ठीक करने के लिए किया जाता है। अगर किसी व्यक्ति के खांसी के साथ बलगम आ रहा हो तो उस व्यक्ति को इस सिरप का उपयोग करने के लिए कहा जाता है। अगर किसी व्यक्ति की खांसी के साथ बहुत ज़ोर से आवाज़ आ रही हो या खांसी इतनी अधिक तेज़ है कि आपको सांस लेने में भी दिक्कत हो रही हो, तो उस कंडीशन में व्यक्ति को इस सिरप का उपयोग करने के लिए कहा जाता है। अगर किसी व्यक्ति को अस्थमा हो गया हो और अस्थमा के कारण उत्पन्न खांसी को रोकने के लिए भी इसी सिरप का उपयोग किया जाता है। अगर कोई व्यक्ति बहुत अधिक स्मोकिंग करता है और उस स्मोकिंग के कारण उसके चेस्ट में स्पुटम जम गया हो तथा उस स्पुटम के जमने के कारण अगर खांसी आ रही हो तो भी आप इसी सिरप का उपयोग कर सकते हैं। अगर गले में खराश है तो भी आप इसी सिरप का उपयोग कर सकते हैं और नम्र निवेदन है कि आप इस सिरप का उपयोग डॉक्टर की सलाह के बिना ना करें।